कि अगर आपकी सोनी लिव में साउंड के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी बग आ रहा है तो उसे हम किस तरह से फिक्स कर सकते हैं, इस पर्टिकुलर वीडियोज में हम बताने वाले हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, इसीलिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी तो आपको समझ में आएगा। तो देन वीडियो को शुरू कर लेते हैं बिना देर किए हुए। तो सिंपली आपको क्या करना पड़ेगा, अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको इसमें सर्च कर लेना होगा सोनी लिव। तो देन आपको सोनी लिव इसमें सर्च कर लेना है और देन इसके बाद आप सोनी लिव सर्च कर लेना। सोनी लिव सर्च करने के बाद आपको इसे अपडेट कर देना होगा। अपडेट करने के बाद आपको मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सिंपली चले जाना है ऐप मैनेजर में। आपको मोड सेटिंग में देखने को मिल जाता है, अपने फ़ोन अनुसार देख लीजिएगा। देन ऐप मैनेजर में जाना है। ऐप मैनेजर में जाने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें सोनी लिव को सर्च कर लेना होगा। देन आपको यहाँ पर सोनी लिव देखने को मिल जाता है। तो मैं सोनी लिव को फिलहाल सर्च कर लेता हूँ, ये हमारा सोनी लिव रहा। देन उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, फॉर स्टॉप करना है। फॉर स्टॉप करने के बाद आपको स्टोरेज पर करना है क्लिक करने के बाद आपको क्लियर कैचिंग करना है और क्लियर डाटा दोनों साथ में कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, सारे परमिशंस को अलाउ कर देना है। सारे परमिशंस को अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली अपने फ़ोन के पावर बटन को प्रेस करना है और फ़ोन को रिबूट कर देना है। फ़ोन को रिबूट करते ही आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाता है। अभी भी आपके सोनी लिव के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर वीडियो के साथ।